हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेड इन्फो वर्ल्ड की एक और नई वीडियो में। हम इसी तरह दवाइयों से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन सिनारेस्ट के बारे में, जो सिरप और टेबलेट दोनों की ही फॉर्म में आती है। यह बच्चों को सिरप के रूप में व वयस्कों को टैबलेट के रूप में दी जाती है। हालांकि दोनों का ही कंपोजिशन सेम होता है, लेकिन इसके अंदर दवाइयाँ कम और ज़्यादा होती है। बात करें इसके कंपोजिशन की, तो इसके अंदर पैरासीटामोल, फिनाइल्फ्रीन और क्लोरफेनिरामाइन होता है। यह दवाई किस बीमारी में प्रयोग की जाती है? सिनारेस्ट के अंदर 3 दवाई होती है। पहली है पैरासीटामोल, जो दर्द और बुखार को कम करती है। इसके अंदर दूसरी दवाई है क्लोरफेनिरामाइन। ये एक हिस्टामाइन है जो एलर्जी और जुखाम के लक्षणों को कम करती है। इसके अंदर फिनाइल्फ्रीन है, यह बंधनात्म में मदद करता है। अब बात करते हैं सिनारेस्ट से होने वाले कुछ आम साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। सिनारेस्ट जैसी दवाइयों के सेवन करने से कई साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। हालांकि हर किसी को ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स होने की गारंटी नहीं है। यहाँ कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स की सूचना है, लेकिन कृपया ध्यान दें, बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई ना लें। नंबर 1, स्लीपीनेस। कुछ लोग दवा लेने के बाद स्लीपी हो सकते हैं, यानी हल्की फुल्की नींद महसूस हो सकती है। इसलिए यदि आपको इस प्रकार की समस्या होती है तो वाहन चलाने और मशीनों का उपयोग करने से बचें। सेकंड नंबर पर है कॉन्स्टिपेशन, यानी कब्ज। कुछ लोगों को इस दवा के सेवन से कब्ज हो सकता है। थर्ड, ड्राई माउथ, यानी मुंह का सूखना। सिनारेस्ट से कुछ लोगों का मुंह सूख सकता है। कॉमन साइड इफ़ेक्ट। अक्सर देखे जाने वाले साइड इफ़ेक्ट्स में थकान, घबराहट, दर्द और चक्कर आने की समस्या हो सकती है। अगर आपको सिनारेस्ट के किसी भी कंपोजिशन, पैरासीटामोल, फिनाइल्फ्रीन या क्लोरफेनिरामाइन से एलर्जी है, तो आपको एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, जिसमें चेहरे पर सूजन, त्वचा में खुजली, चक्कर आना ऐसा हो सकता है। सिनारेस्ट सर्दी, खांसी, जुखाम की एक बहुत ही बेहतरीन और पॉपुलर दवाई है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार बच्चों में यह 5 ml सुबह शाम व वयस्क 1 गोली सुबह और 1 शाम ले सकते हैं। ये एक बहुत ही इफ़ेक्टिव दवाई है। आपको बहुत ही जल्दी इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। धन्यवाद।